इस कड़कड़ाती ठंड में अपने इम्यूनिटी को बरकरार रखने के लिए एक हेल्दी टी बनाते हैं। 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 से 4 यहाँ पे तुलसी पत्ता, 1 हरी इलायची, 5 से 6 काली मिर्च और 3 से 4 लौंग लेंगे। एक बड़ी इलायची को क्रश कर लेना है। अब क्या करेंगे, 2 कप पानी लेंगे। इसे बॉईल करने के बाद उसमें क्रश किया हुआ मसाले ऐड कर देंगे। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद जो है इसको मिठास देने के लिए मैं थोड़े से 8 से 10 मुनक्का ऐड कर रही हूँ। इसको 10 मिनट तक लो फ्लेम पर उबाल लेने के बाद इसको छान लेंगे और इसे गर्मा गर्म दिन में एक बार ज़रूर पिएं। इससे आपकी इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बूस्ट करेगी। इसको शेयर करिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।